असलम आपके फेवरेट इंफॉर्मेटिव चैनल दारुल हिकमत से मैं हूं प्रोफेसर शबीर अहमद हमारा आज का टॉपिक है बवासीर को तकलीफ दे बनाने वाली या बवासीर की तकलीफ़ ख़त्म करने वाली जो खुराक है या खाने हैं वो कौन से हैं खाने में ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर खाएं। अगर आप बवासीर के मरीज हैं तो पानी ज़्यादा पिए ये वो नसीहत है जो हर डॉक्टर बवासीर के मरीज को करता है लेकिन हकीक़ी ज़िंदगी में इस नसीहत पर कैसे अमल करना है क्या खाना है क्या नहीं खाना इस बात पर तफसी रोशनी की ज़रूरत है और इस वीडियो में हम उन खानों का जिक्र कर रहे हैं जो इस बीमारी को ख़त्म कर सकते हैं साथ ही उन खानों का भी जिक्र किया जाता है जो इस बीमारी में मज़ीद इजाफे का बास बनते हैं सबसे पहले नंबर पर तो जानिए कि फ़ाइबर क्या है खाने में फ़ाइबर की दो अहम अकसाम हैं इसकी पहली किस्म पानी में हल हो जाती है जिसे स्लोबन फाइबर कहते हैं जैसे कि जो का दलिया पकाया जाता है तो वो लेई की तरह या कह लीजिए गाढ़ा बन जाता है ये फाइबर पाखाने को नरम करता है और इसकी मकदार में इजाफा करता है जिससे कब्ज जैसी बीमारी लाक नहीं होती और पेट अच्छी तरह साफ हो जाता है फाइबर की दूसरी किस्म पानी में हल पजीर नहीं होती इसे इंसलोबल फाइबर कहते हैं खीरा इस किस्म के फाइबर से भरपूर होता है अगर इसे पानी में डालें तो ये हल नहीं होगा ये फाइबर निज़ाम इहज़ाम में खुराक को मैदे से छोटी और बड़ी आंत में आसानी से ले जाने में मदद करती है और फजले को खारिज करने में मददगार होती है ताकि निज़ाम इंज़ाम का सिस्टम ठीक चलता रहे माहरीन के मुताबिक ख़ुराक में रोज़ाना पच्चीस से तीस ग्राम फाइबर इस्तेमाल करना इंतहाई ज़रूरी है और इसमें कम अज़ कम तीसरा हिस्सा स्लोबन फाइबर का होना चाहिए और साथ ही कम, कम से कम 10 से 12 गिलास पानी का पीना जरूरी है ताकि जिसम इस फाइबर को ठीक तरह से इस्तेमाल करे। अगर आप अपनी खुराक में फाइबर शामिल कर रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि ज्यादा फाइबर गैस पेट फूलने का सबब बन सकती है इसलिए अपनी खुराक में आहिस्ता आहिस्ता इसे बढ़ाएं ताकि जिसम इसका आदी हो जाए अब सवाल ये पैदा होता है कि ये फाइबर किन चीज़ों से हासिल होगा तो ये खाने फाइबर से भरपूर होते हैं अगर आप आधा कप लोबिया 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 या किसी भी कलर का खाते हैं तो ये आपकी फाइबर की रोजाना की मतलूबा मकदार का एक बटा तीन है और आपको आठ से दस ग्राम फाइबर मुहैया करता है इस तरह बीस बादामों के अंदर तीन ग्राम फाइबर होती है अपनी खुराक में डालें लोबिया खुश्क में को शामिल करें गोश्त खाने की बजाय इन खानों को तरजीह दें तो इन बवासीर आपकी तबीयत दुरुस्त रहेगी इसके बाद है अनाज जी हाँ रिफाइन किया हुआ आटा और मैदा फाइबर से बिल्कुल खाली होता है इसलिए इससे बने हुए खाने तर्क कर दें और अनाज में ऐसा अनाज इस्तेमाल करें जिसे रिफाइन ना किया गया हो जैसे पत्थर की चक्की में पिसे हुए गंदम की गंदम में बुरा होता है और ये बुरा फाइबर से भरपूर खाना है इसलिए ऐसे आटे को बगैर छाने हुए इस्तेमाल करना चाहिए इसके बाद है फल और सब्जियाँ पौधों से हासिल होने वाला खाना बेहतरीन है जिनमें फल और सब्जियां शामिल हैं ख़ास तौर पर सेब नाशपाती आलू बुखारा वगैरह इन स्लोबन फाइबर से भरपूर होते हैं और साथ ही इनमें फ्लोनाइड पाए जाते हैं जो खूनी बवासीर को रोकने का बायस बनते हैं इसी तरह हल्के रंग के फ्रूट्स जैसे बेरियस अंगूर टमाटर वगैरह और गहरे सब्ज रंग के फ्रूट जैसे केला पालक वगैरह में भी फलोनाइड्स पाए जाते हैं जो कि बवासीर का कुदरती इलाज है रोजाना एक कप फ्रूट्स आपको चार से पांच ग्राम फाइबर मुहैया करते हैं इसी तरह एक कप गहरे सब्ज रंग की सब्जियां आपको चार से पांच ग्राम फाइबर मुहैया कर सकती हैं इसलिए इन खानों को अपनी खुराक में शामिल करें उसके बाद है बवासीर को तकलीफ दे बनाने वाले खाने ऐसे खाने जिनमें फाइबर की मकदार ना होने के बराबर हो कब्ज पैदा करने का बायस बनते हैं और कब्ज बवासीर को इंतहाई तकलीफ दे बना देती है इसलिए इन खानों की मकदार को कम करें खास तौर पर रिफाइन आटा मैदा दूध और और दूध से बनी हुई चीजें, फास्ट फूड फूड वगैरह इनके साथ अपने खानों में नमक, तेज मसालों वाले खानों का ध्यान रखें क्योंकि ये जिसम में पानी को खत्म करते हैं जिससे खून ले जाने वाली नालियों पर बोझ पड़ता है और ये बोझ बवासीर को इंतहाई तकलीफ दे बना देता है नोट याद रखिए आयरन सप्लीमेंट भी कब्ज़ पैदा करने की वजह बन सकता है अगर आपको बवासीर है तो ऐसे सप्लीमेंट इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला आपकी जिंदगी सेहत को तंदरुस्ती से बदले इजाज़त चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज